Hi friends, welcome to my channel Technical Tweaks। ये लेनोवो का लैपटॉप है और इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि पावर जैसे देते हैं ये स्क्रीन फ्लिकर कर जाता है। देखिए तो आइए देखते हैं ये प्रॉब्लम क्यों होती है। ये मॉनिटर का सेटिंग की वजह से होता है और मॉनिटर का सेटिंग करने के लिए डेस्कटॉप में राइट क्लिक कीजिए, डिस्प्ले सेटिंग में जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, एडवांस डिस्प्ले सेटिंग में जाइए। यहाँ पर एक ऑप्शन होता है डिस्प्ले अडेप्टर प्रॉपर्टीज़ फॉर डिस्प्ले 1। देखिए इस ऑप्शन में जाना है। एक बार फिर से दिखा देता हूँ आपको बैक करके। डेस्कटॉप में राइट क्लिक कीजिए, डिस्प्ले सेटिंग में जाइए, डिस्प्ले सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए, यहाँ ऑप्शन है एडवांस डिस्प्ले सेटिंग। एडवांस डिस्प्ले सेटिंग में जाने के बाद एक और ऑप्शन के अंदर जाना पड़ेगा, डिस्प्ले अडेप्टर प्रॉपर्टीज़ फॉर डिस्प्ले 1। देखिए ये जेनरिक पीएनपी मॉनिटर ग्राफिक्स प्रॉपर्टी ओपन हो चुका है। इसके अंदर आप मॉनिटर के अंदर जाइए। मॉनिटर के अंदर जाने के बाद एक ऑप्शन है स्क्रीन रिफ्रेश रेट। देखिए इस ऑप्शन में जाना है स्क्रीन रिफ्रेश रेट। यहाँ पर 60 हर्ट्ज है, इसको आप कर दीजिए 48 हर्ट्ज। अप्लाई कीजिए और कीप चेंजेस में क्लिक कर दीजिए, ओके में क्लिक कर दीजिए। अब ये प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। ये मॉनिटर का सेटिंग का इशू था, इशू नहीं है, ये फीचर दिया हुआ है। तो इस तरह से मॉनिटर का जो रिफ्रेश रेट है उसको चेंज करके ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अभी मैं पावर हटाता हूँ, अभी स्क्रीन फ्लिकर नहीं करती। सो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दें ताकि मेरा अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक यू वेरी मच।